खांसी हो रही है और आप जो है कफ सिरप भी ले रहे हैं, उससे भी आराम नहीं हो रहा है, और काफ़ी सारी दवाइयाँ खाने के बाद भी आपको आराम नहीं मिल रहा है, या जैसे कि जुकाम होता है या वायरल फीवर होता है, उसके साथ जो खांसी होती है वो बहुत लंबे टाइम तक टिकती है। कई बार तो ऐसा होता है कि महीनों महीनों तक जा कर के वो ठीक होती है। तो उसको बहुत जल्दी ठीक करने के लिए और बहुत जल्दी आराम के लिए आप एक इंच का अदरक का टुकड़ा लेकर और उसको पीस लें, बारीक पीस लें, और बारीक पीसने के बाद उसमें 1 चम्मच शहद मिला लें, और शहद मिलाने के बाद रात को सोते टाइम उसको आप खाएं, और खाकर उसके बाद में पानी आपको नहीं पीना है, और सुबह देखेंगे आपको बहुत आराम मिलेगा।